हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। सुबह के बज चुके हैं 7:30। हमने चाय नाश्ता कर लिया है। कल हमारे घर एक पार्सल आया था जो कि हमारे एक सब्सक्राइब ने भेजा था। पहले तो मैं उस सब्सक्राइब को थैंक यू कहना चाहती हूँ दिल से। थैंक यू। उन्होंने स्पेशली मम्मी जी के लिए वो भेजा था पार्सल, तो मैं आपको इनबॉक्स करके दिखाऊंगी क्योंकि कल हम उसे इनबॉक्स नहीं कर पाए थे। कल हमने काफ़ी सारी वीडियो बनाई थी और थोड़ा सा ब्लॉग भी बनाया था जो हम डालेंगे, देखना आप। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको उस पार्सल को दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, ये रहा पार्सल। ये इसमें 2 चीज़ें हैं, पता नहीं क्या है, हम खोल के देखते हैं क्या क्या है। ये किसने भेजा है, नाम पढ़ के देखती हूँ मैं। ये कोई मनीषा सब्सक्राइबर है हमारी, उन्होंने पार्सल भेजा है। मनीषा के लिए बहुत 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 धन्यवाद। तो फ्रेंड देखिए, मैंने पार्सल खोल लिया है। इसमें ये हैं 2 टी शर्ट। हमारी मम्मी जी टी शर्ट ज़्यादा पहनती हैं। वो सब्सक्राइबर हमारे साथ दिल के बहुत ही ज़्यादा करीब हैं, जिनको पता है कि मम्मी जी टी शर्ट ज़्यादा पहनती हैं। और उन्होंने बनवाए हैं, ये हैं प्लाज़ो, 2 प्लाज़ो हैं। और उनका मैसेज भी आया था कि आप प्लाज़ो टी शर्ट पहन के वीडियो बनाया करो, आप प्लाज़ो टी शर्ट में और भी ज़्यादा हॉट लगोगी। तो फ्रेंड्स देखिए, हम इस टी शर्ट को निकाल के देखते हैं कैसे। वाव, कलर तो बहुत ज़्यादा प्यारा है। देखिए फ्रेंड, ये टी शर्ट है। मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये मम्मी जी के छोटी आएगी। इसका साइज है XL है और हमारी मम्मी जी के 4XL आता है। चलो कोई नहीं, अब सब्सक्राइबर ने भेजी है इतने प्यार अपने दिल से, तो हम इसे ट्राई करके देखते हैं। मैं ही देखती हूँ इसे ट्राई करके। तो देखिए फ्रेंड, हमारे सब्सक्राइबर ने ये भेजा है। ये टी शर्ट तो मेरे ही आ रही है, मम्मी जी के कहाँ से आएगी। तो कैसी लग रही हूँ मैं इसमें, आप बताओ। क्या मैं भी ऐसी ड्रेस पहन के वीडियो बनाया करूँ? थैंक यू सो मच हमारे प्यारे सब्सक्राइबर, ऐसे हमारे लिए गिफ्ट भेजते। बस फ्रेंड, मम्मी जी ने भी जबरदस्ती पहनी ली है ये। मम्मी जी कैसा लग रहा है इसे पहन के? अच्छी लग रही है। देखो फ्रेंड, कलर तो बहुत प्यारा है इसके, पर मम्मी जी के एकदम हॉट हॉट लग रही है ना मम्मी जी। हमारे सब्सक्राइबर ऐसी हॉट हॉट चीज़ें भेजते हैं। हाँ, प्लाजो और पहन के दिखाइए मम्मी जी। तो देखिए फ्रेंड, हमारी मम्मी जी का फाइनल लुक नीचे से ऊपर तक दिखाते हैं आपको। ये देखिए, वाह, कर दी ना हीरोइन भी फेल। सबसे हॉट लग रही है मम्मी जी, हॉट हॉट। अरे हमारे सब्सक्राइबर को पता है कि मम्मी जी पे क्या ज़रा सूट करेगा क्या नहीं करेगा, इसलिए। मेरी बहू है। तो फ्रेंड, हम आपको बता रहे हैं कि जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो हैं हमारी देवरानी जी, जिन्होंने ये पार्सल भेजा है। तो खैर वो हमारी सब्सक्राइबर भी, पर हमारी देवरानी जी भी हैं जिन्होंने हमारे लिए पार्सल भेजा है। तो देखिए, मम्मी जी के लिए, मम्मी जी टी शर्ट वगैरह ज़्यादा पहनती हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं भेजूँगी आपके लिए अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर सी टी शर्ट और आप उनमें वीडियो बनाया करो। तो ये भेजा है उन्होंने। शायद आपने उनको देखा भी होगा किसी वीडियो में, पर आपको पता नहीं होगा कि ये ही है हमारी देवरानी जी। जब आएंगी उनके साथ हम एक ब्लॉग बना के डालेंगे, जब दिखाएंगे आपको। फ्रेंड, हमने कल ब्लॉग बनाया था, बहुत मज़ेदार ब्लॉग बनाया है। प्लीज़ आप उसे लास्ट तक ज़रूर देखना, कहीं आपसे कोई टॉपिक बीच में छूट ना जाए, जो मज़ेदार हो टॉपिक हो। तो फ्रेंड, आप ज़रूर देखना हमारे ब्लॉग को। हमने बहुत मेहनत की है इस ब्लॉग में। देखना कैसे सास अपनी बहू पे अत्याचार करती हैं, उसके लिए भी बनाया है हमने। प्लीज़ बहुओं और सासों को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना। हेलो फ्रेंड, देखिए दोपहर के बज चुके हैं 2 और देखिए फ्रेंड, मैं वीडियो की शूटिंग करने जा रही हूँ मम्मी जी के साथ। पहले मैंने एक गाने पे की थी शूटिंग, मैं थारे पाँव की जूती ना। क्या मैं आपको कुछ कुछ लग रही हूँ उस हीरोइन की तरह? जैसे उसने अपना मेकअप किया था ऐसी लग रही हूँ। मैंने सुना है उस वीडियो पे स्ट्राइक आ जाएगा उसे डालने से, तो मेरी सारी मेहनत पानी में गई। और अब मैं नई गाने की शूटिंग करने जा रही हूँ फ्रेंड। प्लीज़ हमारे ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा देखना और वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो तो।
ये देखिए फ्रेंड, इधर मम्मी जी भी रेडी हो रही हैं। दिखाती हूँ मम्मी जी को, देखो। हेलो बोलो फ्रेंडों को। हम बनाएंगे इस वाले गाने पे शूटिंग करेंगे, सासू जी तूने मेरी कदर न जानी। क्या कुछ कुछ लुक ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है ना जैसे कदर नहीं की हो। ऐसा मेकअप किया है मैंने, तो बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और ये देखिए मैंने चूड़ा भी पहना हुआ है। जब नई नई दुल्हन आती है, फुल मेकअप में रहती है, उसको मारते हैं पीटते हैं, उस पर बहुत सारे ससुराल वाले अत्याचार करते हैं। उस तरीके से मैंने अपना मेकअप किया है। तो फ्रेंड हमने एक गाने की शूटिंग कर दी है, सासू जी तूने मेरी कदर न जानी। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखना और लाइक करना। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। और अभी हम एक और वीडियो बनाने जा रहे हैं, इसके लिए मम्मी जी रेडी हो रही हैं। अभी रेडी हो जाएंगे मम्मी जी तो आपको दिखाएंगे हम। मैं तो इसी लुक में रहूँगी क्योंकि मैं इस लुक में बहुत अच्छी लग रही हूँ। फ्रेंड सासू माँ जी भी रेडी हो रही हैं। ये रही, सूट पहन लिया है मम्मी जी ने। पहले मम्मी जी ने लोवर और प्लाजो टी शर्ट पहन रखी थी, और मैंने बोला था सूट पहन के ज़्यादा अच्छा लगेगा, साड़ी होती तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता। मम्मी जी का साड़ी में दम घुटता है, इसलिए सूट पहन के आ रही हैं। अब करेंगे हम धांसू रोल। आप इस धांसू रोल को मिस मत करना, शाम को ये वीडियो डाली जाएगी, तो आप प्लीज़ फुल सपोर्ट करना। तो फ्रेंड मम्मी जी जा रही हैं पापा जी को दिखाने में कैसी लग रही हूँ। देखना पापा जी का क्या रिएक्ट होता है। कैसे लग रहा है? नेक्स्ट ब्लॉग ऐसे ही डालेंगे हम आपके लिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना और बेल। तो फ्रेंड अब हम कर रहे हैं बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बने रहें, बाय।